अरे यार, आज मैं लाइट फिटिंग करने के लिए दीवार में जिर्री काट रहा था, लेकिन ब्लेड की धार ही खत्म हो गई और जब मैं ब्लेड को खोलने लगा तो वह खुल नहीं रही थी। इसके बाद मैं सोचने लगा कि इसे कैसे खोलूं। तभी मेरे दिमाग में एक आइडिया आया। मैंने एक प्लाई लेकर उसका एक टुकड़ा काट लिया और मार्कर से निशान करके उसके ड्रिल मशीन से 2 होल कर लिए और 2 नट बोल्ट लेकर उनको इन होल में लगा दिया। अब बनकर रेडी है ये हमारा देसी जुगाड़, जिससे बहुत ही आसानी से मैंने ब्लेड को खोल लिया और इसमें नई ब्लेड लगाकर इसके बाद मैंने अपना काम कंप्लीट कर लिया। अब आप कमेंट करके बताओ कि आपको हमारा जुगाड़ कैसा लगा।